आज हम बनाने जा रहे हैं सर्दियों के लिए ख़ास होम रेमेडी जो आपको रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जो भी होती हैं विंटर में या वैसे भी, जैसे कि खांसी सूखी हो या बलगम वाली हो या एलर्जिक कफ हो या धूल मिट्टी के कारण, पोल्यूशन के कारण जो भी प्रॉब्लम आ रही हैं रेस्पिरेटरी में, उसके लिए। तो यह रेसिपी दी है डॉक्टर रंजीत सिंह पन्नू, जिनका यूट्यूब चैनल है चजदीगल। मैं लिंक दे दूंगा इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर आप पंजाबी हैं और समझ सकते हैं तो आप उनकी वीडियो डिटेल में देख सकते हैं। तो उनकी रेसिपी ये मैंने यूज़ की है घर पे और काफ़ी इफ़ेक्टिव है। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस होम रेमेडी को बनाना। तो सबसे पहले डालेंगे हम जिंजर पाउडर, यानी कि सौंठ का पाउडर। तो ये 2 टीस्पून है। और अब डालते हैं इसमें हल्दी पाउडर जो कि 1 टीस्पून है। इसके बाद में 1 टीस्पून दालचीनी का पाउडर। अब डालते हैं 1 टीस्पून मोटी इलायची का पाउडर, 1 टीस्पून मुलट्ठी का पाउडर, आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, 1/4 टीस्पून लवंग का पाउडर। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो आप देख लें कि ये सारे बिल्कुल पाउडर होने चाहिए। और जो काली मिर्च का पाउडर है, मैंने दिखाने के लिए तो आपको पाउडर बना के दिखा दिया, लेकिन आप फ्रेश कूटें। काली मिर्च जो है, आप जब ये आपने ये रेसिपी बनानी है उसी वक्त इसको फ्रेश कूट के फिर इसको डालें। तो सबसे पहले इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम मिक्स कर लेंगे। तो सारी चीज़ें हमारी मिक्स हो गई हैं। तो अब इसमें डालेंगे हम शहद। तो शहद 1 कप है। तो चलिए इसको डालते हैं। धीरे धीरे शहद को डालते जाएंगे और दूसरे हाथ से हम इसको हिलाते जाएंगे इस तरह से। ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो इस तरह से होनी चाहिए जैसे शहद की होती है, आप समझते हैं उसी तरह से ये कंसिस्टेंसी है। या थोड़ा सा च्यवनप्राश से थोड़ी सी ये हल्की पतली होती है। तो अगर आपका जो ये मिक्सचर अगर बनाने के बाद थोड़ा गाढ़ा हो तो थोड़ा शहद और डाल के इसको इस कंसिस्टेंसी का आप बना सकते हैं। तो इसकी डोज़ है 1 टीस्पून दिन में 3 बार कोसे पानी के साथ में। हल्का गर्म पानी ले लें, जितना आप चाहें उतना आप पी सकते हैं। तो कुछ प्रिकॉशंस हैं जो आप ध्यान में रखें। सर्दियों में आप इसको आराम से ले सकते हैं। अगर गर्मियों का मौसम है तो इसको कम डोज में लें। और ध्यान रखें कि आपको ये स्पाइसेस जो गर्म होती हैं उनसे दिक्कत ना हो। अगर दिक्कत होती है तो आप इसको ना लें। अगर प्रेग्नेंट हैं तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद मिलें। 12 साल से कम बच्चों को बिल्कुल ना दें। और अगर आपको एसिडिटी है तो भी आप इसको मत लें। और अगर आपको डायबिटीज़ या शुगर है तो भी इसको अवॉइड करें। तो आशा है आप ये रेसिपी ट्राई करेंगे और मुझे बताएंगे कि आपको फ़र्क पड़ा है, नहीं पड़ा है, कितना पड़ा है। तो कमेंट ज़रूर करिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।